नमस्कार, माई सेल्फ डॉक्टर पुनीत पांडे। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर आपको सर्दी, जुखाम, खांसी, नाक बहने, रनिंग नोज, गले में दर्द, सोर थ्रोट की समस्या हो तो आपको क्या करना चाहिए। साथ ही साथ कोविड-19 नोवेल कोरोना वायरस के क्या सिम्टम्स हैं, इन्हें हम कैसे आइडेंटिफाई करें, इसके जांच, इलाज और इससे बचाव के लिए हमें क्या क्या प्रिकॉशंस को ध्यान में रखना चाहिए, इसके बारे में भी हम डिटेल में इस वीडियो में आपसे बात करेंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आपको सर्दी, जुखाम, नाक बहने की या खांसी की समस्या है तो जरूरी नहीं है कि यह नोवल कोरोना वायरस का ही संक्रमण हो। यह कॉमन कोल्ड या कॉमन फ्लू भी हो सकता है, जो कि मोस्टली राइनो वायरसेस की वजह से होता है। इसमें कभी कभी हल्का बुखार, हल्का फीवर भी आ जाता है। और ये जो कॉमन कोल्ड है, ये हफ्ते 10 दिन में, 7 से 10 दिन में ठीक भी हो जाता है। अगर किसी पर्सन को जुखाम हुआ है या नाक बह रही है, रनिंग नोज की समस्या है, तो ये एलर्जी की वजह से भी हो सकता है। किसी को सूखी खांसी आ रही है तो यह सूखी खांसी पोल्यूशन की वजह से भी हो सकता है। अगर किसी व्यक्ति को खांसी के साथ बलगम आ रहा है तो यह एलर्जी या किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है। मान लीजिए कि आपको सर्दी, जुखाम, नाक बहने या खांसी या गले में दर्द की समस्या है, तो ऐसी स्थिति में आपको घबराना नहीं है, आपको अवेयर हो जाना है और सबसे पहले आप अपने मुंह को और नाक को किसी मास्क के द्वारा, साफ रुमाल के द्वारा या साफ कपड़े के द्वारा ढक लीजिए। इसके बाद आप स्वयं को अपने घर में ही सेल्फ आइसोलेट करिए। अपने आप को घर के बाकी सदस्यों से दूर कर लीजिए। विशेषकर जो आपके घर में छोटे बच्चे हैं या आपके घर के जो बुजुर्ग सदस्य हैं, उन्हें अपने से दूर रखिए। इसके बाद आप पानी गर्म करके स्टीम लीजिए। नमक पानी से गलारा करिए, गार्गल करिए। बीटाडीन से भी आप गलारा गार्गल कर सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा लिक्विड्स लीजिए, पानी खूब पीजिए, अपने गले को सूखने मत दीजिए, लेकिन ठंडी चीजों से, कोल्ड ड्रिंक से दूर रहिए। साथ ही साथ आप अच्छा खाना खाइए, हेल्दी डाइट लीजिए और खूब रेस्ट करिए। आप अपनी डाइट में इम्यूनिटी बढ़ाने वाले जो फूड आइटम्स हैं, जैसे कि लेमन है, ऑरेंज है, आंवला है, इसे ऐड कर सकते हैं। आप डेली गुनगुना पानी पीजिए। और इन सब के साथ साथ आप अपने डॉक्टर, अपने फिजिशियन से एक बार संपर्क जरूर कर लीजिए और कोई भी दवा या एंटीबायोटिक आप डॉक्टर की सलाह के बाद ही प्रयोग करें। कोविड-19 कोरोना का टेस्ट, इसकी जांच RRT-PCR टेक्निक के द्वारा और रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट किट्स के द्वारा किया जा रहा है। लेकिन हर किसी को कोरोना वायरस जांच की जरूरत नहीं होती है। मान लीजिए कि आपके घर में किसी एक व्यक्ति को हल्की सी छींक आ जाती है, खांसी होने आ जाती है, तो इसका यह मतलब नहीं है कि आप उसका कोरोना वायरस जांच कराने पहुंच जाएं। हमेशा कोविड-19 कोरोना वायरस टेस्ट अपने डॉक्टर या लोकल हेल्थ अथॉरिटी के सलाह के बाद ही कराना चाहिए। आपके घर परिवार या आपके आसपास अगर किसी व्यक्ति को सर्दी, जुखाम, खांसी के साथ साथ अगर तेज बुखार हो, हाई ग्रेड फीवर है या उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही है, ब्रीथिंग डिफिकल्टी, ब्रेथलेसनेस है, तो ऐसा व्यक्ति कोरोना वायरस से संक्रमित हो सकता है। कोरोना वायरस के जो पेशेंट्स हैं, उनमें सर्दी, जुखाम, खांसी, तेज बुखार और सांस लेने में तकलीफ के अलावा और भी कई लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे कि पूरे शरीर में दर्द, जोड़ों में दर्द, मांसपेशियों में दर्द, चेस्ट में लगातार दर्द और भारीपन, कुछ भी अच्छा न लगना, फेस और लिप्स का नीला पड़ना, गले में दर्द होना। और जब ये बीमारी अपने सीवियर फॉर्म में आती है तो उस समय ये फेफड़ों में निमोनिया काज करती है, इन्फ्लेमेशन होता है,
फेफड़ों में पानी भरने लगता है, पेशेंट ARDS एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में चला जाता है, उसके शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा बहुत तेजी से गिरने लगती है, जिससे उसे ऑक्सीजन या वेंटिलेटर सपोर्ट की जरूरत पड़ती है। और कभी कभी ये बीमारी और सीवियर फॉर्म में आने पर किडनी को, हार्ट को और शरीर के दूसरे आर्गन्स को भी प्रभावित करती है। पेशेंट मल्टी आर्गन फेल्योर की तरफ जाने लगता है और इसकी वजह से कुछ पेशेंट्स की डेथ भी हो जाती है। फ्रेंड्स, नोवेल कोरोना वायरस कोविड-19 डिसीज के लिए अभी तक कोई भी मेडिसिन या वैक्सीन लॉन्च नहीं हुई है। बहुत सी मेडिसिन और वैक्सीन अभी अपने ट्रायल फेज में है। दुनिया के अलग अलग देशों में अलग अलग जगहों पे कुछ मेडिसिन का प्रयोग कोविड-19 पेशेंट्स के ऊपर किया गया है, जिनमें से कुछ के अच्छे रिजल्ट्स भी देखने को मिले हैं। जैसे कि एक बहुत ही पॉपुलर नाम है जिसके बारे में आप सब लोग जानते हैं, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, एजिथ्रोमाइसिन। कुछ एंटीवायरल ड्रग्स हैं। ये हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन वायरल सेल के होस्ट सेल से अटैचमेंट और मल्टीप्लिकेशन में इंटरफियर करता है। लेकिन चाहे हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन हो, एजिथ्रोमाइसिन हो या कोई भी एंटीवायरल ड्रग्स हो, इन्हें कभी भी अपने आप स्वतः मेडिकल स्टोर से खरीद के नहीं खाना चाहिए। इन दवाओं को हमेशा फिजिशियन के द्वारा, डॉक्टर के द्वारा सलाह लेने के बाद ही प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि इन दवाओं के बहुत से साइड इफेक्ट्स होते हैं जिनके गलत रिजल्ट्स आपकी बॉडी पे देखने को मिल सकते हैं। इन सब के अलावा आजकल प्लाज्मा थेरेपी भी अपने ट्रायल फेज में है। तो इस प्रकार से कोविड-19 डिसीज के लिए अभी तक कोई भी स्पेसिफिक मेडिसिन या वैक्सीन लॉन्च नहीं हुई है। ऐसी स्थिति में बचाव, प्रॉपर हाइजीन ही इस बीमारी से मुक्त रहने का एकमात्र रास्ता है। और इसके बचाव के लिए आपको कुछ छोटी छोटी प्रिकॉशंस का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि आप हमेशा घर पे रहिए, घर से बाहर मत निकलिए, लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन करिए। विशेषकर मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं जिनकी शरीर में इम्यून सिस्टम कमजोर है, ऐसे लोग जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है, ऐसे लोग जो डायबिटीज के पेशेंट हैं, ऐसे जो लोग जो लंग्स के, लीवर के, हार्ट के और किडनी के मरीज हैं, ऐसे व्यक्ति जिनका कैंसर का इलाज चल रहा है, ऐसे व्यक्ति जिनका HIV एड्स का इलाज चल रहा है, ऐसे व्यक्ति जिनका बोन मैरो या आर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है, ऐसे लोगों को विशेषकर उनसे रिक्वेस्ट है कि आप घर से बाहर न निकलें, घर में ही रहें। घर के वो मेंबर्स जिन्हें घर की कुछ जरूरतों की वजह से, कुछ आवश्यक कारणों की वजह से घर से बाहर निकलने की जरूरत पड़ती हो, ऐसे लोग घर से बाहर निकलने से पहले सबसे पहले अपने नाक को और अपने मुंह को मास्क के द्वारा कवर करके ही बाहर निकलें और बाहर जाने के बाद सोशल डिस्टेंसिंग का पूरी तरह से पालन करें। एक दूसरे से कम 1 मीटर की दूरी बनाकर जरूर रखें। जब आप बाहर से कुछ सामान लेकर दोबारा अपने घर में वापस आते हैं तो अपने घर की किसी भी वस्तु को छूने से पहले आप सबसे पहले अपने हाथ को साबुन से 20 सेकेंड तक अच्छे से धुलिए। उसके बाद अपने साथ आप जो भी सामान बाहर से लेके घर में आए हैं उसे सबसे पहले आप सैनिटाइज करिए। अपने साथ लाए हुए सामानों को सैनिटाइज करने के बाद आप दोबारा अपने हाथों को फिर से साबुन से 20 सेकेंड के लिए अच्छे से धुलिए और किसी अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर के द्वारा आप अपने हाथों को सैनिटाइज करिए। आप अपने घर में अपने आंख, नाक और मुंह को छूने से बचिए। जब भी आप छींकते या खांसते हैं उस समय रुमाल या टिश्यू के द्वारा अपने नाक और मुंह को कवर करिए। अगर रुमाल और टिश्यू उपलब्ध न हो तो आप अपनी एल्बो को, अपनी बाजू को इस तरह से प्रयोग करके छींकते या खांसते समय बाकी लोगों को संक्रमण से बचा सकते हैं। आप अपने घर में प्रतिदिन 1 या 2 बार डिसइंफेक्टेंट के द्वारा घर की साफ सफाई जरूर करें। इस तरह से कुछ छोटी छोटी बातें हैं जिनको कि अगर हम ध्यान में रख लें, सरकार के दिशा निर्देशों का पूरी तरह से पालन करें, प्रिकॉशंस रखें, थोड़ा सा अवेयर रहें, तो हम आसानी से अपने आप को, अपने परिवार को
इस ग्लोबल पेंडेमिक कोविड-19 डिसीज से बचा सकते हैं। नोवेल कोरोना वायरस कोविड-19 डिसीज के जो पेशेंट्स हैं, इनकी रिकवरी रेट डेथ रेट से कहीं ज़्यादा है। इसका मतलब ये हुआ कि इस बीमारी से ग्रसित होने वाले ज़्यादातर मरीज ठीक हो जाते हैं और सिर्फ कुछ ही मरीजों की मृत्यु होती है। ऐसी स्थिति में आपको बहुत ज़्यादा पैनिक होने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको अवेयर होने की ज़रूरत है, आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है, आपको प्रिकॉशंस को फॉलो करने की ज़रूरत है। आपको सरकार के द्वारा बताए गए जो गाइडलाइंस हैं, जो दिशा निर्देश हैं, उनको पूरी तरह से पालन करने की ज़रूरत है। और अगर आप ये सब करते हैं तो आप अपने आप को, अपने घर परिवार को, अपने समाज को इस बीमारी से बचा सकते हैं। इसलिए हेल्दी रहिए, हैप्पी रहिए। थैंक यू।